નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે વાત કરીશું ધોરણ સાત અને વિષય હિન્દીના પાઠ નંબર છ ડોક્ટર વિક્રમ સારાભાઈ જે પાઠ છે તેનો સંપૂર્ણ મિત્રો સમજૂતી સાથેનો સચોટ સ્વધ્યન પોથીનું સોલ્યુશન મેળવીશું એ પેલા ચેનલની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો મિત્રો ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઇબ કરી દેવી તો મિત્રો આપણનો પહેલો પ્રશ્ન જે છે તે ઉચિત જોડ મિલા કર લખીએ તો આપણે પ્રથમ જે છે બાર ઓગસ્ટ ઓગણીસો ને બાર આપ્યા છે તો તેને છ નંબર સાથે જોડીશું એટલે કે વિક્રમ સારાભાઈનો જન્મ થયો હતો ત્યાર પછી સન ઓગણીસો ચોત્રીસ થી સાડત્રીસ આપ્યા છે તો તેને આપણે ગુજરાતમાં કોલેજ એટલે કે નંબર પાંચ સાથે જોડીશું ઓગણીસો બેતાલીસ ને ચાર સાથે જોડીશું તો કે વિવાહ સૂત્રમે મેં બંધે ઓગણીસો ને એકસઠ ની વાત કરવામાં આવે તો નંબર ત્રણ ઉર્જા આયોગ કે સદસ્ય બાસઠ ની અંદર તેઓ ભટનાગર પુરસ્કાર ઓગણીસો અડસઠ ની વાત કરીએ તો વિજ્ઞાન વિભાગની અંદર અધ્યક્ષ બન્યા હતા તો આ પ્રકારે આપણે અહીં નંબર આપ્યા છે તે બોક્સની અંદર લખવાના છે બ सही विधान के सामने सही और गलत विधान के सामने गलत का की, निशान कीजिए। विक्रम सारा भाई सात आठ साल की उम्र में शिमला गांधी जी ने भविष्यवाणी की थी गलत उन्हें साहसिक कारनामे में प्रिय थे सही द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान विक्रम सारा भाई भारत लौट आए तो सही उनके नाम पर ढेरों चिट्ठी आने लगी तो सही डॉक्टर विक्रम सारा ने हरिकोटा में लॉन्चिंग स्टेशन गए थे तो गलत घटना को सही क्रम में कोष्टक में लिखिए तो हम लिखेंगे पहला साइकिल पर विभिन्न भी करते दूसरा आएगा कैम्ब्रिज से गणित भौतिक में बीएससी की परीक्षा में सफलता तीसरा हिमालय में ऊंची चोटियों सर्वाधिक उपयोगी होगी चौथा भारतीय अनुसंधान केंद्र का गठन पांचवा लोक विज्ञान केंद्र एवं नेहरू विकास संस्थान की स्थापना छठा अंतरराष्ट्रीय अणुमंच के चौथवी परिषद में प्रमुख बने प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर लिखिए हमें तो यशस्वी बनने के लिए क्या करना पड़ेगा तो कर्म पर्यायवाची शब्द की गलत जोड़ पहचानिए तो सुझाव परावर्ष विरुद्धार्थी शब्द की सही जोड़ नहीं है तो हल तो निहल बालक बड़ा होकर यशस्वी बनेगा रेखांकित शब्द का अर्थ नहीं होता है कुख्यात तो सही वर्तन पहचानिए तो उत्कृष्ट प्रश्न दूसरा और प्रश्न के उत्तर लिखिए पहला है डॉक्टर विक्रम सारा भाई ने कौन कौन से संस्थानों की स्थापना की है डॉक्टर विक्रम सारा भाई ने सन उन्नीस में अहमदाबाद में भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला की स्थापना की अहमदाबाद में उन्होंने टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज रिसर्च एसोसिएशन की आधारशिला रखी डॉक्टर विक्रम सारा ने ही सारा प्रयासों से अहमदाबाद में लोक विज्ञान केंद्र एवं नेहरू विकास संस्थान की स्थापना हुई डॉक्टर विक्रम सारा भाई कौन कौन के संस्था के साथ जुड़े रहे तो परमाणु ऊर्जा आयोग के सदस्य बनाए गए डॉक्टर भाभा की मृत्यु के प्रचार परमाणु ऊर्जा संस्थान को भाग युवा विज्ञान एक डॉक्टर विक्रम भाई सराफ भाई के कंधों पर आ गए उन्होंने भारतीय अनुसंधान केंद्र का गठन किया तीसरा डॉक्टर विक्रम सराफ भाई ने जन सामान्य की विज्ञान के प्रति रुचि जागृत करने के लिए क्या किया तो विज्ञान के प्रति सामान्य जन की रुचि जागृत करने के लिए डॉक्टर विक्रम सराफ भाई ने अहमदाबाद में लोक विज्ञान केंद्र और नेहरू विकास संस्थान की स्थापना की प्रश्न नंबर चार भारत सरकार ने गुलमर्ग में वैज्ञानिक उपकरणों से लेस एक प्रयोगशाला स्थापित क्यों की तो ब्रह्मांड तथा मंडल के कई जटिल प्रश्नों के प्रयोगिक हल निकालने का श्रेय डॉक्टर है यही सुझाव था कि कॉस्मिक किरणों पर प्रयोग के लिए हिमालय की ऊंची चोटियां सर्वाधिक उपयुक्त एवं अनुकूल होगी इसीलिए भारत सरकार ने गुलमर्ग में वैज्ञानिक उपकरणों से लेस एक प्रयोगशाला की स्थापित डॉक्टर विक्रम सारा भाई ने टेक्सटाइल इंडस्ट्री रिसर्च एसोसिएशन की आधारशिला क्यों रखी देश में वस्त्र उद्योग की तकनीकी समस्याओं के हल निकालने के लिए डॉक्टर विक्रम ने टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज रिसर्च एसोसिएशन की आधारशिला रखी प्रश्न दूसरा ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए डॉक्टर विक्रम सारा भाई ने अपने नाम खुद क्यों चिट्ठी लिखी होगी विक्रम सारा भाई ने देखा कि उनके पिताजी के नाम हर रोज कई सारी चिट्ठियां आ रही है पर उनके नाम पर कोई चिट्ठिया नहीं लिख रहा है इसीलिए विक्रम सारा भाई ने खुद ही अपने नाम पर चिट्ठी लिखी और पोस्ट ऑफिस में डाल दी ताकि उनके नाम भी चिट्ठी आए डॉक्टर विक्रम सारा भाई साइकिल पर विभिन्न कलाबाजियां करते थे इस तरह आपको क्या करना पसंद है मुझे छोटी छोटी कविताएं बनाकर उन्हें गाना पसंद है चुनाव के समय अपनी मनपसंद पार्टी के पक्ष में ट्रक पर सवार होकर प्रचार करना मुझे अच्छा लगता है मैं जोशीले नारा लगाता हूँ कविता में इस पार्टी की विशेषताएं और उपलब्धियां उजागर करता हूँ मेरे इस शोक के पीछे मेरा कैसा भविष्य छिपा है ये मैं नहीं जानता आपको विज्ञान का कौन सा आविष्कार पसंद है और क्यों तो हमें विज्ञान का टेलीफोन का आविष्कार पसंद है क्योंकि टेलीफोन की मदद से हम दुनिया को किसी भी कोने में बैठे हुए व्यक्ति से बात कर सकते हैं दुनिया के कोई भी कोने की जिम्मेदारी मिल सकती है आजकल तो स्मार्टफोन की मदद से समय देखना हिसाब किताब करना अंधेरे में प्रकाश फोटो खींचना ईमेल करना आदि बहुत सारे काम कर सकते हैं इसीलिए मुझे टेलीफोन का आविष्कार बहुत पसंद आया आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं क्यों तो हम बड़े होकर शिक्षक बनना चाहते हैं क्योंकि शिक्षक अपने विद्यार्थी को कुछ करने के लिए प्रेरित करते हैं शिक्षक अपने विद्यार्थियों को शिक्षा देते हैं जिससे कोई भी विद्यार्थी आगे बढ़ सकता है मैं शिक्षक बनकर अपने समाज के लोगों को शिक्षित करना चाहता हूँ इस तरह मैं अपने देश की सेवा कर सकता हूँ इसीलिए मैं शिक्षक बनना चाहता हूँ किसी व्यक्ति को सम्मान क्यों प्रदान किया जाता है जब किसी ने समाज के लाभ के लिए कार्य किया होता है या फिर किसी क्षेत्र में ऊंचा नाम कमाया हो या किसी के हित में कार्य किया हो या बढ़ाई में अच्छे नंबर लाए हो तो वो सम्मान के पात्र बनते हैं शब्द को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए विक्रम सारा भाई एक महान वैज्ञानिक थे विक्रम सारा भाई आठ भाई बहन थे उनका परिवार एक प्रतिष्ठित उद्योगपति परिवार था उन्हें साहसिक कारनामे प्रिय थे ये बालक बड़ा होकर बहुत यशस्वी बनेगा प्रश्न नंबर चार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए मूर्ति तो मूर्तियां वो मूर्ति अच्छी है वो मूर्तियां अच्छी है चिट्ठी तो चिठिया उसने मुझे चिट्ठी भेजी उसने मुझे चिट्ठिया भेजी तोता तो तोते तो डाल पर बैठा तोता उदास था डाल पर बैठे तोते उदास लग रहे थे लिफाफे तो लिफाफा वो लिफाफा दे दो वे लिफाफे दे दो निम्नलिखित विधानों में सर्वनाम ढूंढकर उन्हें तालिका में वर्गीकृत कीजिए नृत्य वाचक सर्वनाम यह वह और वे नृत्य वाचक सर्वनाम कोई कुछ उन्हें પ્રશ્ન નંબર પરિચ્છેદ કો અનુવાદ પુસ્તકાલયમાં જતી વખતે તેના નિયમો વિશે માહિતી મેળવવી જોઈએ ત્યાં જઈને એ જ પુસ્તકો વાંચો જેની તમને જરૂર છે પુસ્તકાલયમાં આવા ઘણા પુસ્તકો છે જો વિદ્યાર્થી પુસ્તકાલયમાં જો તમે વાર્તાના પુસ્તકો વાંચીને તમારો સમય બગાડવા જતા હોવ તો તમે તમારો તેનો સદુપયોગ કરીને પુસ્તકાલયમાં જવું જોઈએ પુસ્તકાલયમાં બેસીને પુસ્તકો વાંચતી વખતે શાંત રહેવું જોઈએ પુસ્તકાલયમાં એકાગ્ર ચીતે અભ્યાસ કરવો જોઈએ પુસ્તકાલયના પુસ્તકો પર પેન્સિલ અથવા પેન વડે ચિહ્ન ન કરવું જોઈએ તેના ચિત્રો ફાડવા કે ગંદા કરવા પણ યોગ્ય નથી ત્યાં બેસીને આપણે બીજાનો પણ ધ્યાન રાખવું જોઈએ આપણે એવું વર્તન ન કરવું જોઈએ કે જે અન્ય લોકો માટે અસુવિધાનું કારણ બને પુસ્તકાલય કોઈ એક વ્યક્તિ માટે નથી તેથી ત્યાં સંગ્રહિત પુસ્તકો સામાજિક સંપત્તિ છે તેથી આપણે पुस्तकालय पुस्तकों दृष्टिकोण थी जो प्रश्न नंबर सात निम्नलिखित शब्दों के बाद तुरंत आने वाला शब्द शब्द को ढूंढ कर लिखिए हासिल तो हॉस्पिटल युगदान तो युगवान समर्पित तो समर्पिता विकास तो विकासन साहसिक तो साहसिकता महान तो महानक प्रतिभा तो प्रतिभागी निधन तो निधन सूचना सानिध्य तो सानी प्राप्ति करता तो प्राप्त प्रश्न नंबर आठ अपनी राय दीजिए विज्ञान का एक भी आविष्कार तो तो विज्ञान के बिना दुनिया की कल्पना करे तो हमें एक गहरा शून्य ही दिखाई देता है एक सामान्य उदाहरण के माध्यम से इस बात को साबित किया जा सकता है कल्पना कीजिए कि अब तक एडसिन ने विद्युत बल्ब का आविष्कार न किया होता तो शायद पूरी दुनिया अंधेरे में डूबी रहती निबंध लेखन कीजिए विज्ञान विज्ञान अभिशाप या वरदान? की दोहरी प्रकृति के बारे में हम सब जानते हैं विज्ञान मानव जीवन के लिए वरदान भी है और अभिशाप भी जब तब उसका मानव जीवन के लिए सदुपयोग किया जाएगा तब तक ये एक वरदान की भूमिका निभाएगा लेकिन जब उसी विज्ञान को दुरुपयोग करके मानव जीवन का क्षति पहुंचाने का प्रयास किए जाएंगे तो यह मानव जीवन के लिए अभिशाप बन जाएगा आज हम जिस दौर में जा रहे हैं जी रहे हैं ये विज्ञान और तकनीक का दौर है विज्ञान ने मानव जीवन की इन परिकल्पनाओं को साकार करके दिखाया है जिन्हें शायद असंभव ही समझ जाता था संसार का कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है जो विज्ञान ने अपनी उपयोगिता साबित न की हो मानव हमेशा से ही एक जिज्ञासु प्राणी रहा है जिनकी जिज्ञासा समय के साथ बढ़ती ही जा रही है और ये जिज्ञासा विज्ञान की जननी मानी जाती है जैसे जैसे मानव जीवन की आवश्यकता बढ़ती जाएगी वैसे वैसे नए नए, नए आविष्कार सामने आते रहेंगे हालांकि सिक्के में दो पहलु की तरह विज्ञान में भी दो पहलू है एक और जहाँ विज्ञान मानव जीवन के लिए वरदान है तो वो दूसरी अभिशाप भी माना जाता है। विज्ञान के भीतर सृजन और विनाश दोनों की क्षमताएं हैं जिनके बल पर विज्ञान के नए नए आविष्कार भी कर सकता है और मानव जाति का विनाश भी आज स्वास्थ्य चिकित्सा दूर संचार यातायात सूचना एवं प्रौद्योगिक और अंतरिक्ष विज्ञान इन सभी क्षेत्रों में विज्ञान की अपनी विशेष भूमिका है जिस मानव समाज में हमेशा से केवल चंद्रमा मामा की कहानियां सुनाई जाती थी आज वो मानव प्रजाति अंतरिक्ष में चंद्रमा दोनों पर पहुंच भी चुकी है विज्ञान की बदौलत ही आज दूर संचार और सूचना प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए मोबाइल फोन से लेकर सुपर कंप्यूटर तक मौजूद है ત્યાર પછી વિદ્યાર્થી મિત્રો આગળનો આપણો જે કાવ્ય નંબર સાત છે ટૂટતે જાઓ ગે તો તેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે અહીં આપેલી એન્ડ સ્ક્રીન ઉપર ક્લિક કરીને મેળવી શકો છો